दोस्तों, आज हम फील्ड में आए हुए हैं। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है, हमारा जो ब्रेक है इसमें ऑयल जा रहा है। एक बार पहले भी इन्होंने इसमें सील डला ली, फिर भी इसमें से ऑयल आ रहा है। तो पहले हम इसको चला के चेक करेंगे। और दूसरी बात, जब हम इसको चलाते हैं तो इसमें पिछले टायर में बहुत तेज़ आवाज़ आती है, उसको भी हम साथ ही साथ चेक करेंगे। हाय दोस्तों, मैं आपका दोस्त आपके अपने YouTube मैकेनिक चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं राजस्थान के जलावड़ ज़िले से हूँ। झालरा पटना में मेरी शॉप है। ये स्वराज 735 FE है और इसमें प्रॉब्लम है कि इसका जो ये ब्रेक है इसमें से ऑयल जा रहा है। तो इसी विषय पे आज हम ये वीडियो बनाएंगे, आप वीडियो पूरा देखना। और दूसरी बात ये है कि जब हम इसको चलाते हैं तो इसमें आवाज़ आ रही है अंदर और ब्रेक में ऑयल भी आ रहा है। अभी आप देख सकते हैं इसमें ऑयल यहाँ गिरा हुआ है। ये ऑयल यहाँ नीचे, ये ऑयल गिरा हुआ है नीचे इस जगह। तो इसमें से ऑयल आ रहा है और इसमें आवाज़ भी आ रही है। किस कारण से आवाज़ आती है और ब्रेक में ऑयल क्यों आता है, उसी विषय पे बात करेंगे। अभी आप इधर देख सकते हैं, इधर का जो ब्रेक है ये सूखा पड़ा हुआ है। तो दोस्तों, हम इसके ब्रेक उतार रहे हैं और साथ ही साथ हम इसका टायर घुमा के भी आपको आवाज़ चेक करा देते हैं। तो इसमें कितनी तेज़ आवाज़ आ रही है शायद आपको सुनाई दे जाएगी। जैसे हमने जैक चढ़ा के इसका टायर घुमाया तो इसमें तेज़ आवाज़ बन रही है। और इसमें जब हम इसको स्पीड में चलाते हैं तो बहुत तेज़ आवाज़ आती है। तो अभी आप इसका आवाज़ को सुन भी सकते हैं। तो ये क्या कारण है इसका, इसी विषय में बात करेंगे। और जैसे हमने इसके ब्रेक के नट ढीले किए तो आप देख सकते हैं इसमें कितना ज़्यादा ऑयल निकला हुआ है। ये धार बन गई इसमें, तो इसका मतलब इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल आ रहा है। तो पहले हम इसका ब्रेक उतार लेते हैं, उसके बाद इसका कैच खोलेंगे, जिसको हम कैच प्लेट बोलते हैं। तो दोस्तों, इसमें आखिर ऐसी क्या प्रॉब्लम आई जो हमारा ऑयल सील लीक हो रहा है बार बार। इसके बाद हम इसकी हाइड्रोलिक प्लेट को बाहर निकालेंगे और आपको इसकी मेन वजह बताएंगे। अगर आपके भी बार बार ब्रेकों में ऑयल आ जाता है, सील नहीं डलवाने के बाद भी बार बार ऑयल आता है, तो एक बार आप इस चीज़ को विशेष तौर पे चेक कर लें, क्योंकि इसमें जो प्रॉब्लम निकलने वाली है मैं आपको। तो दोस्तों, इसकी ये प्रॉब्लम है कि इसका जो बुल पिनियन का बेरिंग है ये बिल्कुल ख़राब हो चुका है। और ये दागी होने की वजह से ये आवाज़ भी कर रहा है और हमारी जो ब्रेक की ऑयल सील है उसको भी बार बार लीक कर रहा है, क्योंकि उसमें प्ले हो चुकी है। अगर हमें दोनों टायरों में आवाज़ सुनाई देती है तो इसका पिनियन का बेरिंग ख़राब हो सकता है। तब हम इसको बाहर निकालेंगे। तो कुछ इस तरीके से इसको बाहर निकालना है, थोड़ा ढंग से दे। लड़का भी हमारा ये नया है थोड़ा, तो इसका हाथ जम नहीं रहा है। तो इसको कुछ इस तरीके से निकाल लेना है। मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ, तो इसको हल्की हल्की चोट से इस तरीके से इसको निकाल लेना है। इसमें टाइम तो लगता है पर ये निकल जाता है। और अगर हम इसको पूरा कंप्लीट निकालना चाहें तो इसका एक्सल खोल के बुल पिनियन को हटा के और बाहर निकाल सकते हैं। उसमें थोड़ी ज़्यादा प्रक्रिया है, तो मैं तो ज़्यादातर ऐसे ही बेरिंग डालता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं काफ़ी हद तक हमारा बेरिंग निकल चुका है। और इसी तरीके से हमें इसको निकाल लेना है। और मैं आपको इसका आज सबसे अच्छा और सबसे बेस्ट तरीका बताऊंगा कि इसको किस तरीके से अंदर फिट किया जाता है। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें।
तो अभी हमारा बेरिंग काफ़ी हद तक बाहर आ चुका है। अब हम इसकी कोण को हल्की हल्की देके इसको बाहर निकालेंगे। ये हमारा बेरिंग तो फ्री हो चुका है, अब ये कोण पे टिका हुआ है। तो इस तरीके से हम इसको कोण पे हल्की चोट मार के हल्का ऊपर देंगे और हल्का सा इसको नीचे देके इसको बाहर निकाल लेंगे। और बाहर निकालने के बाद आपको बेरिंग की कंडीशन भी दिखाएंगे कि किस कंडीशन से बेरिंग ख़राब हुआ है। और हाँ दोस्तों, ये बेरिंग ख़राब होने की वजह क्या है? हमारा लोकल ऑयल, ज़्यादातर हमारे ट्रैक्टर ओनर लोकल ऑयल ही डालते हैं हाइड्रोलिक में, तो उसमें चिकनाइट तो रहती नहीं है, तो इस कारण हमारे ये बेरिंग दागी हो जाते हैं। इनकी पॉलिश ख़त्म हो जाती है छर्रों की, और पॉलिश ख़त्म होने के बाद ये इसमें पिले बन जाती है। तो अब इसकी आप देख सकते हैं सील भी ऐसी कहीं लग नहीं रही है कि ये कटी फटी हुई है, फिर भी हम इसको चेंज करेंगे। तो ये इसका बेरिंग है 32212 का, ओरिजिनल बेरिंग है स्वराज कंपनी का। 955 रुपये का बेरिंग है दोस्तों ये। और ये इसका पुराना बेरिंग तो बिल्कुल बिखर चुका है। वैसे इसमें नंबर लिखे हुए नहीं है, देखते हैं साफ करके, हल्के हल्के इसमें नंबर दिखे हुए हैं। इसको निकाल बाहर। तो दोस्तों ये 32212 का बेरिंग है स्वराज कंपनी का, और NBC का बेरिंग निकलता है इसमें। स्वराज कंपनी जो परचेज करती है तो उसमें NBC का बेरिंग निकलता है। तो अब हम इसको किस तरीके से फिट करते हैं उसके बारे में आपको जानकारी देंगे। ये इसकी कोण, तो जल्दी से हम इसको फिट करते हैं। तो ये इसका बेरिंग और ये कोण, सबसे पहले हमें इसकी बेरिंग को हल्के से टच करके इस कोण को इस तरीके से हैमर की मदद से थोड़ा थोड़ा, जितना भी हैमर से जा सकता है उतना इसको अंदर कर लें। इस तरीके से इसको हल्का हल्का देके इसको अंदर कर लेना है। उसके बाद हमें ये कैंच प्लेट लगा लेना है, ये इसका पुलर का काम करेगी। और इसमें जो कैंच के नट रहते हैं वो काम नहीं करते हैं, या तो हमें इससे थोड़े बड़े नट लगाना पड़ेंगे, या फिर स्वराज की जो मरघाट में नट आते हैं 19 नंबर, उन नटों से भी काम चल जाता है। तो जब इन्होंने मुझे फ़ोन किया था तभी मैं समझ गया था कि उसका बेरिंग ख़राब हो चुका है। तो मैं बेरिंग भी लेके गया था और ये नट बोल्ट सारा कंप्लीट लैब में लेके गया था। तो अब आप देखना किस तरीके से बहुत ही आराम से हमारा जो बेरिंग है वो बैठ जाएगा किस तरीके से। और इससे भी अच्छा तरीका अगर आपके पास हो, हमारे जो मैकेनिक भाई है, तो वो हमें कमेंट करके बता सकते हैं। मेरे हिसाब से तो ये बेस्ट तरीका है। 3 नट में लगा लेना है और रेचिट की मदद से इनको बराबर बराबर टाइट करना है। कुछ इस तरीके से 3 नट लगाना है आमने सामने। 6 नट हमारी कैंच प्लेट में होते हैं, तो इसको धीरे धीरे इसको लगा लेना है। ये कुछ इस तरीके से इसको और मारे तो आमने सामने इसमें नट लगा लेना है हमें। इसमें कट कट की आवाज़ सुनाई दे रही होगी आपको, तो जैसे ही इसमें आवाज़ आती है तो हमारा बेरिंग अंदर की ओर जाता है। ये इसमें कट कट की जो आवाज़ आ रही है तो हमारा जो, और हाँ दोस्तों एक बात का और आपको उसमें विशेष ध्यान रखना है कि हमारी जो कैंच प्लेट है उसको बिना सिम लगाए इसको लगाना है, तभी जाके हमारा बेरिंग है जो कंप्लीट पूरा बैठ पाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं करीबन करीबन हमारा बेरिंग लग चुका है, अभी थोड़ा सा और बाकी है। तो अब इसमें छोटे नट लग जाएंगे। इतना बैठने के बाद जो इसके कैंच के नट रहते हैं वो लग जाते हैं, तो उनको हम लगा लेते हैं और फिर इसको टाइट करते हैं धीरे धीरे, और ये बहुत ही आराम से लग जाता है। जैसे जैसे आपको आवाज़ आएगी कट कट की जो इसमें आवाज़ आती है, वैसे वैसे ही ये अंदर बैठता जाता है।
दोस्तों इसमें थोड़ा सा समय तो लगता है, पर ये बहुत ही परफेक्ट काम है। मैं तो ज़्यादातर अगर मुझे सिर्फ बुल पिनियन का ही बेरिंग डालना है तो मैं इसी तरीके से डालता हूँ। पहले हम इसको टायर में से रो डाल के और ठोकते थे, और उसके बाद मैंने ये तरीका निकाला इसको बेरिंग को बिठाने का। तो हमारी जो ये केज प्लेट है पूरी हाउजिंग के चिपक जाना चाहिए और बिना सीमों के इसको लगाना है। मैं फिर आपको वो एक बार और बोल रहा हूँ कि इसको बिना सीमों का लगाना है। तो ये बिल्कुल आराम से और बिना किसी हैमर की मदद से आराम से अंदर बैठ जाता है। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल बैठा हुआ है ये। तो इस तरीके से मैं इसको बिठा लेना है और ये इसका प्लेट बिल्कुल इसके चिपक जाती है जहाँ तक हम इसको कसना है। तो अभी हमारा ये बेरिंग लग चुका है। अब हम इसके ब्रेक लगा देंगे। इस नट में लगाने में थोड़ी सी दिक्कत होती है स्वराज में, तो ये इस तरीके से लग जाता है। इसके बाद हम इसकी हाइड्रोलिक कसेंगे। पहले हम इसके ब्रेक लगा लेते हैं और ये हमारा बेरिंग इधर फिट हो चुका है। अगर एक साइड में आवाज़ आती है टायर में तो बुल पिनियन का बेरिंग, ज़्यादातर इसमें बुल पिनियन का बेरिंग ही ख़राब होता है। तो अभी हम इसको ब्रेक को टाइट कर लेते हैं अच्छी तरीके से। उसके बाद इसकी हाइड्रोलिक जो है इसको फिट करेंगे। तो दोस्तों ये कुछ मेरे पास जानकारी थी जो मैंने आपके साथ साझा की। इस बेरिंग को बिठाने में हमारे जो मैकेनिक भाई है सबका अलग अलग तरीका होता है। तो अभी हमने इसकी हाइड्रोलिक कवर को लगा लिया है और इसको कंप्लीट कर लेते हैं सीट वगैरह लगा के। और एक बार इसका जो टायर है उसको घुमा के भी चेक करेंगे। इस स्वराज 735 FE अभी हम लॉकडाउन लगा हुआ था तो साइड में आए थे, तो हम इसको घुमा के चेक करेंगे। पहले भी हमने आपको आवाज़ दिखाई थी, तो अभी हमने इसको घुमाया तो ये जो अभी आवाज़ आ रही है ये इसकी फ्री प्ले की आवाज़ है। ये कोई अंदर पहले इसमें जैसे गट्टी चलती थी ऐसी आवाज़ आती थी। अब हम इसको स्टार्ट करके और एक बार यहीं जैक चढ़े हुए में चला के चेक करेंगे। तो उस टाइम आवाज़ नहीं आना चाहिए क्योंकि अभी भी ट्रैक्टर बंद है, तो अभी आपको आवाज़ सुनाई दे रही होगी। अब हम इसको स्टार्ट करके गियर डाल भाई, हाँ थोड़ी, हाँ गियर में डाल के इसको चला के चेक कर लेते हैं। तो अभी हमने इसका स्टार्ट किया तो अभी ये अच्छी रेस पे चल रहा है। तो अभी इसमें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं बन रही है। तो इसकी ये बेरिंग की आवाज़ थी। तो इसमें हमारे दो नुकसान थे, एक तो इसमें बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी और दूसरी बात हमारे ऑयल का भी इसमें नुकसान था, ब्रेक भी नहीं लग रहे थे। तो अगर ये शिकायतें आपके ट्रैक्टर में होती है तो उसमें ये प्रॉब्लम निकल सकती है। वैसे इसमें एक्सल का बेरिंग बहुत ही कम डलता है, इसमें ज़्यादातर बुल पिनियन का बेरिंग ही ख़राब होता है। तो अब हम इसको एक बार ट्राई लेके भी चेक करेंगे। वैसे ये अभी बिल्कुल ओके चल रहा है। भैया इसको घुमा ला थोड़ा भाई, पहले भी ये चलाते थे, अभी ये चला के देख लेंगे तो इनके भी संतुष्टि हो जाएगी और हमारे भी संतुष्टि हो जाएगी, ताकि हमारे आने या जाने के बाद ये नहीं बोले कि इसमें तो आवाज़ बनी हुई है। ग्राहक का संतुष्टि बहुत ज़रूरी होती है। तो अभी ये घुमाने गए हैं, इसको अच्छी तरीके से इसको चला के देख लेंगे और इसके ब्रेक भी सेट कर देंगे साथ में, हम कम ज़्यादा होंगे तो। हाँ भाई ओके है, ब्रेक कम ज़्यादा है थोड़े कर देंगे, ठीक कर देंगे।